नमस्कार साथियों, जय पहाड़ जय पहाड़ी। वोट देना हमारा अधिकार ही नहीं, हमारी जिम्मेदारी भी है। और कहीं ना कहीं आज वोटिंग हो रही है और मैं सभी उन युवाओं से भी अनुरोध करना चाहूँगा कि जो 18 साल से ऊपर हो चुके हैं और अपने क्षेत्र में वोट के लिए आए हैं या वोट देने आए हैं, तो उन सभी से मेरा विनम्र निवेदन रहेगा कि अपने क्षेत्र के प्रतिनिधि को आगे आने के लिए, एक अच्छा प्रतिनिधि चुनने के लिए वोट ज़रूर करें। धन्यवाद।